মাটির নিচের জলে বেশি মাত্রায় আয়রনের উপস্থিতির কারণে ত্রিপুরার রাজধানী আগরতলা সহ সমস্ত শহর এলাকায় সরবরাহের জন্য জল পরিশোধনের মাধ্যমে কাজে লাগানোর কথা ভাবা হচ্ছে বলে জানালেন রাজ্যের প্রাক্তন মুখ্যমন্ত্রী তথা লোকসভার সাংসদ বিপ্লব কুমার দেব সম্প্রতি রাজ্য অতিথি নিবাসে আয়োজিত পশ্চিম জেলা পর্যায়ের দিশার বৈঠকে এই প্রস্তাব আলোকপাত করেন তিনি মূলত পশ্চিম ত্রিপুরার জেলা শাসক বিশাল কুমার ডুম্বুরের জল কাজে লাগানোর সম্ভাবনা নিয়ে এই প্রস্তাব দেন প্রসঙ্গত আগরতলা থেকে একশো কুড়ি কিলোমিটার দূরের এই জলাশয় থেকে प्रस्ताव प्राथमिक अभी एक आइडिया मैजिस्ट्रेट दिशा मीटिंग तय नहीं कर सकता है मैंने सी एम रहते हुए बारोमुरा में एक डैम तैयार करके अगरतला को जो कि अगरतला में जो एट्टी परसेंट जो ग्राउंड वाटर यूज किया जाता है जो मानस लोगों को नुकसान करता है कि आयरन बहुत ज्यादा है हमारे जैसे किसी वाटर बॉडी से पानी लेके आना तो उसमें एक आयरन वगैरह कम होता है प्योरीफाई करने में भी सुविधा होती है तो वो हमने एक स्कीम उस समय लाया था बड़ोमुरा में बनाने का जब बाद में इसको चेंज किया उसमें कुछ पॉलिटिकल प्रॉब्लम वगैरह हो रही थी जो ढुम्बूर से हम बड़े राउंड की पाइप से पानी वहाँ ला सकते कि हमारा बहुत बड़ा आउटर वाटर बॉडी है वहाँ और बहुत शुद्ध पानी है वहाँ से लाके इसको करेंगे तो आगरतला के विशालगढ़ की उदयपुर की जो भी रोड से वो आएंगे उसी रोड में वो पानी से लेके आप प्योरीफाई करके आप अर्बन बॉडीज में दे सकते हैं तो इससे बहुत बड़ा लाभ होगा ये एक आइडिया सुंदर आया है उसको मैं शेयर करूँगा चीफ सेक्रेटरी और हायर अथॉरिटी के साथ